कबूतर और कौआ की कहानी। एक बार की बात है, गर्मियों का मौसम था। धरती सूख चुकी थी और पानी की बहुत कमी हो गई थी। सभी पक्षी परेशान थे। एक कबूतर और एक कौआ प्यास से व्याकुल होकर पानी की तलाश में उड़ रहे थे। वे दोनों एक बगीचे में पहुंचे जहां एक मटकी रखी हुई थी। कबूतर ने देखा कि मटकी में बहुत कम पानी था। पानी इतना नीचे था कि चोंच से पहुंचना मुश्किल था। कबूतर ने कहा, हमें कोई उपाय करना चाहिए ताकि हम इस पानी को ऊपर ला सकें और आसानी से पी सकें। कौआ बोला, मैं तो थक गया हूँ, तुम चाहे जो करो, मैं तो चोंच डालने की कोशिश करता हूँ। कौआ बार बार चोंच डालता रहा, लेकिन उसे पानी नहीं मिला। थक कर वह उड़ गया। कबूतर ने आस पास देखा और छोटे छोटे कंकड़ जमा किए। वह एक एक करके कंकड़ मटकी में डालने लगा। धीरे धीरे पानी ऊपर आने लगा। कुछ ही देर में पानी मुंह तक आ गया। कबूतर ने आराम से पानी पिया और ताजगी के साथ उड़ गया। शिक्षा, मॉरल ऑफ द स्टोरी, समझदारी और धैर्य से हर कठिनाई का हल निकाला जा सकता है।